यही तो आप चाहते थे। जो जो वीडियो को देख रहे हैं आप पूरी जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। देसी कतला 2.5 किलो 3 किलो साइज। और भी नेक्स्ट वीडियो में आप कौन सा मछली का वीडियो देखना चाहते हैं कमेंट कीजिए, वही वीडियो आप लोग के सामने लाएंगे बना के। और देखिए ये वाला दुकान है देसी कतला, देखिए 2.5 किलो 3 किलो साइज। जिसको चाहिए कांटेक्ट कीजिएगा हमसे, नंबर दिया गया हुआ है। और मेरा चैनल में देखिए एक से एक वीडियो मछली का, 10 किलो 20 किलो 50 किलो वाला मछली। इसी तरह वीडियो पाने के लिए लाइक शेयर फॉलो कीजिए। और जो मछली काटना नहीं जानता है सब्सक्राइब कर लीजिए, हम आपको काटना सिखा देंगे। और लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए नेक्स्ट वीडियो पाने के लिए। देखिए बहुत ही अच्छा कतला मछली है।